भाई मैं अपने प्रीवियस रील के भाषण को थोड़ा और कंटिन्यू करना चाहूंगी, तो थोड़ा और सह लीजिए। मेरा प्रीवियस रील था किसी के साथ हुए इमोशनल स्यापे के बारे में। तो एक सेल्फ रिस्पेक्ट नाम का कंसेप्ट होता है, थोड़ा उसको समझ लो। और जिसके साथ तुम्हारा इमोशनल स्यापा हुआ है, अगर उसने तुमको सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रखा है, तो भिखमंगों की तरह अपने दोस्तों की आईडी उधार लेके उसको स्टॉक करना छोड़ दो, ठीक है। और ये जो यादों की बारात लेके तुम फ्लैशबैक में चले जाते हो, तो थोड़ा सा और फ्लैशबैक में जाओ और याद करो वो दिन जब तुम पैदा हुए थे। तब तुम्हारे साथ सिर्फ तुम्हारी फैमिली थी, और काफी सालों तक तुम्हारे साथ तुम्हारी सिर्फ फैमिली थी, और फिर भी तुम जिंदा थे और खुश थे। तो वो याद करो। मैं घिसा पिटा मोटिवेशन देने में नहीं मानती। मैं ये नहीं कहती कि जब ऐसा कुछ हो तब तुम सीधा अपने गोल्स पे काम करने लग जाओ, प्रोडक्टिव काम करो, लेकिन मौज तो करो, ऐश तो करो। अब तुम लोग बोलोगे कि ये कहना आसान है, लेकिन होता नहीं। तो जैसा कि मैंने कहा था कि जैसे विंटर्स में सोने के बाद नेचर्स कॉल आता है तो जबरदस्ती खड़ा होना पड़ता है, वैसे इसमें भी जबरदस्ती खड़ा होना पड़ेगा, ठीक है।